गुरु गोबिंद सिंह जी नगर थाना शिमलापुरी ते कारपोरेशन के अधिकारियों के नाल जिहड़ी इलीगल कंस्ट्रक्शन की है वो डिमोलेशन लिए आए हैं। तो ये रोबर्ट सिद्धू तो उसकी भैन है करवीना तो इस परिवार से तकरीबन NDPS एक्ट के 7-8 मुकदमे दर्ज ने जिहड़े पिछले 10 साल तो लगातार इस काम दे लगे ने। बाकी जिहड़ी इलीगल कंस्ट्रक्शन की है वो कारपोरेशन के अधिकारी तो असीं उन्होंने पुलिस प्रोटैक्शन दे रहे हैं तो इन्हां दी मदद नाल असीं इहनूं क्लीयर करावांगे।